हूँ आपकी होस्ट शेफ़ ताबी और आप देख रहे हैं ताबीस किचन। आज जो रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो है फ्राइड विंग्स की। तो इसकी मैरिनेशन स्टार्ट करते हैं। मैदा ले लेंगे आधा कप, कॉर्नफ्लोर ले लेंगे 3 टेबलस्पून, दो चिकन क्यूब डालेंगे इसमें, सोया सॉस जाएगी 4 टीस्पून, क्वार्टर टीस्पून ब्लैक पेपर, क्वार्टर टीस्पून ही क्रश्ड रेड चिली, गार्लिक पाउडर 1 टीस्पून, एक अंडा, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। अब साथ में थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे, इसको अच्छा सा एक पेस्ट बना लेंगे, ठीक है, थिक सा। मैरिनेशन रेडी हो गई। अब मैं इसमें विंग्स डाल दूंगी 1 kg। ये हो गया बिल्कुल। देखिए, एक दफ़ा चाहे तो आप हाथों से भी इसको मिक्स कर लें ताकि अच्छी तरह से सारा इस पर बैटर कोट हो जाए। इसको हम अच्छे से रैप कर देंगे और इसके बाद 1 घंटे के लिए आप इसको फ्रिज में रख दें। अब ये फ्राई हो गए हैं और इसको हमने निकाल लिया।